الصحابة والسلام على عباده الذين اتقى. أما بعد، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها وما ربك بظلام للعبيد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. صدق الله العظيم. عزیز بھائیوں، اللہ تعالیٰ نے انسان کو دنیا میں بھیجا ہے اور اس کے ساتھ بہت سی ضرورتیں لگائی، کھانا پینا، رہنا، شادی بیاہ، معاملات، معاشرت، سوسائٹی میں رہنا وغیرہ، ساری چیزیں انسان کے ساتھ لگی ہوئی. لیکن عجیب بات یہ ہے، بلکہ یوں کہیے اسلام کی خصوصیت ہے کہ اس نے زندگی کے ہر شعبے میں انسان کو کیسے رہنا، کس طرح گزارنا، اس کے طریقے بتائے. ان طریقے کے مطابق جب انسان چلتا ہے تو وہ دین بن جاتا ہے، دنیا داری باقی نہیں رہتی. دنیا میں ہر انسان کو بھوک لگتی ہے، ایک مسلمان بھی کھانا کھاتا ہے، غیر بھی کھانا کھاتا ہے، یہود و نصارہ بھی کھانا کھاتے ہیں، بڑے بھی کھانا کھاتے ہیں، چھوٹے بھی کھاتے ہیں. لیکن مسلمان کو یہ کہا گیا تمہارا کھانے کا طریقہ سب سے الگ تھلگ ہوگا، ایک خاص قسم کی بیٹھک ہوگی، کچھ کام کرنا ہے تم کو. اور آج دنیا نے دیکھ لیا، کورونا وائرس نے سب کو بتا دیا ہاتھ دھو کر کھانے کی وجہ سے کتنی بڑی بڑی بیماریوں سے انسان محفوظ رہ جاتا ہے. ویسے بھی ہم تو ہر نماز سے پہلے وضو کر کے آتے ہیں جس میں ہاتھ دھویا ہی جاتا ہے. اس کے بعد بھی پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ہماری صحت کو باقی رکھنے کے لیے اور ہمیں تندرست رکھنے کے لیے اور ہمیں کوئی بیماری نہ لگ جائے تو سبب کے طور پر آپ نے سنت قرار دیا، اپنا طریقہ قرار دیا، کھانا کھانے سے پہلے انسان ہاتھ کو دھوئے، اس کے بعد کھانا کھائے. اور ہاتھ دھونے کے بعد پوچھنے کو اچھا نہیں پسند کیا ہے، اس لیے کہ ہاتھ دھونے کے بعد انسان جب کپڑے کو استعمال کرتا ہے، کپڑے کے جراثیم اندر لگ جاتے ہیں اور انسان کے انگلیوں کے واسطے سے یا ہاتھ کے واسطے سے پیٹ کے اندر وہ مادہ چلا جاتا ہے جو انسان کے لیے نقصان دہ ہے. یہ تو ہمیں ابھی پتہ چل رہا ہے، لیکن ہمارے آقا حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے زمین زندگی سمجھائی. اسی طریقے سے جہاں انسان کو کھانے کی ضرورت ہے، جہاں انسان کو پینے کی ضرورت ہے، جہاں انسان کو راحت کی ضرورت ہے، جہاں انسان کو نیند کی ضرورت ہے، جہاں انسان کو اچھے مکان کی ضرورت ہے، جہاں انسان کو اچھی سواری کی ضرورت ہے، ایسے ہی بلکہ اس سے زیادہ انسان کو شادی کی بھی ضرورت ہے. امام ہدایہ نے بہت بڑی کتاب ہے ہمارے یہاں ہدایہ شریف، مولوی بننے کے 2-3 سال پہلے پڑھائی جاتی ہے، اس میں تو عجیب بات لکھی ہے، ان در توفال واجب، انسان کے اندر جب خواہشات کا مادہ زوروں پر ہو جائے، شباب پر آ جائے اور گناہوں سے بچنا اس کو ناممکن ہو جائے بلکہ گناہوں کی طرف بڑھتا چلا جائے، ایسے انسان کے لیے نکاح کرنا فرض قرار دیا. تو جہاں انسان کو بھوک لگتی ہے، پیاس لگتی ہے، پیاس کے موقع پر پانی پینے کو کہا، شربت پینے کو کہا، اپنی ضروریات کو پورے کرنے کا اللہ نے انتظام کیا، بلکہ جس کی جتنی زیادہ ضرورت تھی اللہ نے اتنا عام کر دیا. ایک انسان کو پانی کی ضرورت ہے، اللہ تعالیٰ نے اتنا عام کر دیا کہ اس کو آپ کو خریدنا نہیں پڑتا. یہ الگ بات ہے، ہائی فائی پانی کے لیے آدمی خریدتا ہے، یہ آج کل آپ دیکھیے صاف شفاف پانی
मशीन में फिल्टर करके जो दिया जा रहा है वो भी 1.5 रुपया या 1 रुपया या 2 रुपया लीटर में आपको मिल जाता है। यानी इंसान की सारे दिन की जरूरत अगर 2 लीटर पानी को लिया जाए वह सिर्फ और सिर्फ और फकत 4 रुपये में इंसान की जरूरत पूरी हो जाएगी। इसी तरह इंसान की जरूरत है शादी ब्याह, ये भी इंसान की जरूरत है। इसीलिए तो आपने सुना होगा, अगर नहीं सुना है तो सुन लीजिए, शादी इतनी अहम इबादत है कि जहाँ नमाज मस्जिद में अदा की जाती है, जहाँ दीगर इबादतें मस्जिद में अदा की जाती है, वहीं पर यह सुन्नत करार दिया कि शादी को मस्जिद में होना चाहिए, जुमा के दिन होना चाहिए, ऐलान करके होना चाहिए। पता चला निकाह के अंदर भी एक इबादत का मानता है, एक इबादत की शय है जिसकी बुनियाद पर इसको मस्जिद में करने को कहा गया। जैसे इंसान को भूख की जरूरत होती है खाना तलाश करता है, इसी तरह 13 या 14 या यूं समझिए 20 साल की उम्र के बाद हर मर्द को, हर लड़के को, हर जवान को अंदर से ये ज़रूरत पेश आती है, बल्कि यूं कहिए हर लड़की को भी जब 13 या 14 साल की उम्र आ जाती है उसके बाद अंदर से कुछ जज्बात उभरते हैं फितरी तौर पर जो अल्लाह ताला ने रखे हैं और उभरना भी चाहिए इसलिए कि फितरत में है। तो जहाँ खाने का इंतज़ाम किया अल्लाह ताला ने, जहाँ पानी का इंतज़ाम किया, रिहाइश के लिए अगर कोई मकान बनाता है तो आज तक किसी मुफ्ती ने फतवा नहीं दिया और कयामत की सुबह तक कोई मुफ्ती फतवा नहीं दे सकता कि आपने जो मकान बनाया उस मकान पर ज़कात आएगी ना। ज़रूरत की जितनी चीज़ें हैं चाहे करोड़ों की रुपए की हो लेकिन उस पर कोई ज़कात नहीं आती। इंसान की गाड़ी बाहर खड़ी है 50 लाख रुपये, ज़रूरत की चीज़ है, बेचने के लिए नहीं है, धंधे के लिए नहीं है, व्यापार के लिए नहीं है, तिजारत के लिए नहीं है। 50 लाख तो क्या 50 करोड़ की भी वो गाड़ी होगी, साल भर तो क्या जिंदगी भर तक आपके ऊपर 1 रुपया नहीं, 1 आना नहीं ज़कात फर्ज हो। जैसे भूख पर शरीयत ने खाने को तरीके बताए, प्यास पर पानी पीने के तरीके बताए, इसी तरह एक उम्र के बाद जब मर्द के अंदर औरत के अंदर कुछ जज्बात आते हैं उन जज्बात की तस्कीन के लिए, सुकून हासिल करने के लिए शादी का इंतज़ाम अल्लाह ताला ने अपने खजाने गैब से कर दिया। इसीलिए एक मुकद्दस जमात ये दुनिया के अंदर आई है जिनको तकरीबन 1,24,000 कहिए, अंबिया किराम अलैहिस्सलाम, इनसे बेहतर कोई इंसान दुनिया में नहीं आया। हर नबी ने सिवाय 1 या 2 को छोड़कर हर नबी ने निकाह किया। खुद मेरे आका हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तकरीबन 9 या 11 निकाह फरमाया। आपने आपको 40 जन्नतियों की ताकत अता की गई थी, आप चाहते तो 40 निकाह भी कर सकते थे, आपके खसूसियात में आपने 40 के बजाय 11 पर अपने आप को मौकूफ रखा और उसी में अपनी ज़रूरत को पूरा करते रहे। उसमें भी ज़्यादातर अगर बीवियों को आप देखिए तो बीवा मिलेगी जिनके एक तो हस्बैंड के पास जा चुकी है उसके बाद आपके निकाह में आई है सिवाय आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की, वो कुंवारी है। वरना इसके अलावा जितनी भी बीवियाँ आप देखेंगे या उम्मातुल मोमिनीन को देखेंगे या हमारी माओ को देखेंगे तो बेवकी के अंदर आई है हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। शरीयत ने जहाँ भूख लगने पर खाने को कहा उसके तरीके बताए, प्यास लगने पर पानी पीने को कहा या दीगर मशरूबात के लिए कहा और उसके तरीके बताए, इसी तरह इंसान के अंदर के जज्बात जो होते हैं उसको पूरा करने के लिए भी शादी का इंतज़ाम फरमाए। बहुत आसान, बल्कि मेरे अपने इल्म के मुताबिक, इल्म के बाद सबसे बड़ी अगर कोई इबादत है वो निकाह की इबादत है। इसलिए कि एक आदमी जुमा की नमाज के लिए जब कॉल बांधता है तो ज़्यादा से ज़्यादा 5 मिनट, 10 मिनट, 12 मिनट या 15 मिनट, उसके बाद वो सलाम फेर देता है। जहाँ इंसान ने अल्लाह अकबर कहा उसकी नेकियों का और सवाब का मीटर शुरू हो जाता है, जहाँ वो कहता है अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु, यानी जब वो सलाम को फेर देता है तो उसके बाद उसका सवाब बंद हो जाता है। रोज़े में आप देखिए इंसान सुबह सादिक से पहले आजकल 5:45 बजे रोज़ा रखता है, 6:15 बजे इफ्तारी कर लेता है, वह सारा 12 घंटे
और अगर नंदन वगैरह की चीज़ों को ले लिया जाए तो 17 या 16 घंटे का रोज़ा होता है, उसके बाद आपकी इबादत का और सवाब का मीटर बंद हो जाता है। दूसरे दिन जब आप रखेंगे तो रोज़े का सवाब मिलेगा। लेकिन अजीब बात है, निकाह के अंदर फरमाया जब आदमी कबूल भी करता है, चाहे मस्जिद में करे, शामियाना में करे, मंडप में करे, घर के आंगन में करे, या सियान में करे, या बाजारों में करे, या कहीं भी, जब एक इंसान किसी लड़की को यूँ कहता है मैं तुझसे निकाह कर रहा हूँ और दो गवाह को उसके पास भेज देता है और दोनों गवाह उससे इजाज़त ले देते हैं और वहाँ नाम बताना भी ज़रूरी है, फुला इब्ने फुला के साथ आपका निकाह कर रहे हैं, यानी दूल्हे का नाम भी लिया जाता है, दूल्हे के बाप का नाम भी लिया जाता है, उसकी सरनेम को भी बताया जाता है और मेहर भी दी जाती है, वहीं से मीटर शुरू होता है और यह कभी ख़त्म ही नहीं होता। यहाँ तक कि उलमा ने फरमाया है जन्नत में जाने के बाद जहाँ हूरों का अल्लाह ताला ने इंतज़ाम किया है, जिनमें कोई बीमारी नहीं, कोई तकलीफ़ नहीं, कोई बुढ़ापा नहीं, न बालों में कोई कमी, न जवानी में कोई कमी, न उनके अंदर गीबत हसरत कीना कुछ नहीं है, वहीं पर भी हूरों के सरदार अगर कोई औरत हो सकती है तो हमारी दुनिया की बीवी और दुनिया की मोहतरमा और दुनिया की जवजा जो होगी और दुनिया की जो वाइफ होगी वो भी वहाँ जन्नत के अंदर भी मिलेगी। पता चला ईमान एक ऐसी चीज़ है जिसके कबूल करने के बाद या जिसको ज़िंदगी में लाने के बाद उसका सवाब कभी ख़त्म नहीं होता। इसी तरीके से निकाह करने के बाद से लेकर कयामत तक, बल्कि जन्नत में जाने तक, बल्कि जन्नत के बाद भी उसका सवाब ख़त्म नहीं होगा। इसीलिए आप अगर थोड़ा सा तवज्जो फरमाएंगे, निकाह हमारे यहाँ तो हो चुका है, रुखसती के लिए हमारे मेहमान आए हुए हैं, वरना निकाह के मौके पर आप खतीब साहब को, मौलवी साहब को, या मुफ्ती साहब को, या हाफिज साहब को, या इमाम साहब को आपने देखा होगा, वो जब आयत करीमा पढ़ते हैं तो हमें वो बात याद दिलाते हैं, या अय्युहल्लज़ीना आमनु तक़ुल्लाह हक़्क़ तुक़ातिही वला तमूतुन्ना इल्ला वा अंतुम मुस्लिमून। उलमा फरमाते हैं यह मौत का जिक्र नहीं, बल्कि यह मौत को लाकर ही कहा जा रहा है कि निकाह हमेशा के लिए किया जाए। इसीलिए हमारी शरीयत में एक दिन का निकाह नहीं होता, एक घंटे का निकाह नहीं होता। निकाह तमत्तु हमारे यहाँ नहीं है, शिया वगैरह हजरात करते हैं। हमारे यहाँ अगर कोई आदमी निकाह करते वक्त ये नियत कर लेता है एक दिन के लिए निकाह कर रहा हूँ, दो दिन के लिए निकाह कर रहा हूँ, तो उसका निकाह सही भी नहीं। निकाह जो किया जाएगा हमेशा के लिए किया जाएगा। पता चला निकाह करने से पहले हम पुराने दुल्हों को भी और आज आने वाले नए दुल्हे की भी जिम्मेदारी बनती है कि निकाह के सिलसिले में मालूमात हासिल करें। दुल्हे की जिम्मेदारी है आने वाली बहू के, आने वाली अपनी मोहतरमा के, आने वाली अपनी बीवी के एक एक हकूक को जाने। इसी तरीके से लड़की यानी दुल्हन की भी जिम्मेदारी है, वो जहाँ बियाह कर जा रही है, जहाँ शादी करके जा रही है, जहाँ निकाह करके जा रही है, उन ससुराल वालों के हकूक को भी वह जाने, या कम से कम वालियान, अहलियान और मुतवल्लियान की ये जिम्मेदारी है, या सरपरस्तान की ये जिम्मेदारी है, वो अपनी लड़की का जब निकाह करे तो लड़की को इस सिलसिले की भी मालूमात दी जाए, या कम से कम नहीं दी गई तो दूल्हे साहब की जिम्मेदारी है कि रोज़ाना एक दो मिनट, रोज़ाना 5 मिनट की, जहाँ हम अपने घर की कारगुजारी के लिए रात को 2-2 घंटे के लिए निकाल देते हैं, 3-3, 4-4 घंटे निकाल देते हैं और घर की कारगुजारी, औरत हमारे हस्बैंड को कहती है, हस्बैंड अपनी बीवी को कहता है, पता नहीं कैसे कैसे मसाइल अंदर उलझ जाते हैं। वहाँ पर 5 मिनट, अगर 10 मिनट रोज़ाना यौमिया हमारी ये मजलिस लग जाए कि आज हमारी नमाज का क्या हाल है, आज हमारी तहज्जुद का क्या हाल है, आज हमारी तशहुद का क्या हाल है, आज हमने बेटे की कैसे तरबियत की, बेटी की कैसी तरबियत की, खुदा की कसम हम कहीं यतीम नहीं, ना NPR के मामले में, ना NRC के मामले में, ना CA के मामले में, भाई कहीं यतीम नहीं है। हमारे पास अल्हम्दुलिल्लाह सारा नॉलेज मिलेगा, ऊपर से लेकर नीचे तक और नीचे से लेकर ऊपर तक, कैसे इंसान को ज़िंदगी गुजारना चाहिए सारे, और ऐसे मामला मिलेंगे कि जिसमें आपको कोई तकलीफ भी नहीं होगी। दूसरी जगहों पर आप जाएंगे, बेचारे लोग चल रहे हैं बगैर चप्पले के, अपनी यात्राएं कर रहे हैं अपने खुदा को हासिल करने के लिए, अपने मालिक को हासिल करने के लिए, अपनी देवताओं को खुश करने के लिए, पता नहीं कैसे कैसे पापड़ बेलते हैं और ऐसी अनथक मेहनतों के साथ वो अपने आप को गुजारते हैं कि हम और आप उसका तस्वीर भी नहीं कर सकते।
कुरान ने इन सारी चीज़ों से मना फरमाया। इंसान को अल्लाह ताला ने फितरत के मुताबिक मज़हब अता फरमाया जिसका नाम है मज़हब इस्लाम। वो ज़िंदगी के हर शोबे में, ज़िंदगी के हर मरहले में हमारी रहबरी करने के लिए तैयार है। तो ये शादी का मौका है। हम भी पुराने जो हैं, किसी के 20 साल हो गए निकाह के, किसी के 30 साल हो गए, कोई 80 साल के हमारे बड़े भाई बेटे गए तो पता चला कि उनके तकरीबन 50 साल निकाह के हो गए। वो ये ना समझे कि मैं दुल्हा नहीं हूँ, दुल्हा आप भी हैं, दुल्हा आज के आने वाले भी हैं और हम सब दुल्हा हैं। हम सब की जिम्मेदारी है निकाह की मजलिस में जहाँ टोपी को ओढ़ा जाता है, जहाँ निकाह की मजलिस को सामने रखकर इंसान ज़िंदगी को गुजारता है, वहीं पर अपने सारे मशागिल में इंसान ये समझे मैं दुल्हा हूँ। जैसे नमाज के मौके पर आदमी गाली नहीं देता, रोज़ा रखे होता है तो गाली नहीं देता, इसी तरीके से ज़िंदगी में अगर कोई मरहला आ जाए, खुदा ना खास्ता लड़ाई का, जंगो जिदाल का या तबीयत के खिलाफ कोई मामला हो जाए, उस वक्त आदमी ये सोचे मैंने निकाह किया है, मैं एक इबादत कर रहा हूँ, ईमान तो है ही, ईमान के साथ साथ मैंने निकाह भी किया है, दूसरी इबादत भी मेरी चल रही है, और इबादत के होते हुए गाली गलौज करना, अपशब्द बोलना या ये कि तबीयत के खिलाफ या कोई काम करना या धर्म के खिलाफ कोई काम करना या मजहब के खिलाफ कोई काम करना या यूँ कहिए खुलासा है या लुब लुबाब के मालिक की मर्जी के खिलाफ कोई काम करना या जहाँ ईमान के खिलाफ है वह निकाह के भी खिलाफ। इसलिए हम सब की जिम्मेदारी बनती है आज से एक माहौल बनाए, कुछ अजाइब लेकर जाए। आने वाली जो हमारी वाइफ है, जो औरत है, एक सिंफ नाजुक है, अल्लाह ताला ने उनकी तबीयत में थोड़ा उल्टा करना लिखा है, वो करती ही रहती है, चाहे मुफ्ती के घर में हो या बड़े अल्लामा के घर में हो या किसी बड़े एमएलए के घर में हो, यहाँ तक के प्राइम मिनिस्टर के घरवाली जो होगी वो भी इस लाइन की यानी हरकतें करती रहती है। एमपीज जो होंगे उनके घर में भी अगर इस तरीके मसाइल खड़े रहते हैं। चुनांचे चंद महीने पहले एक जगह से मेरा गुजर हुआ, एक बहुत बड़ा ऑफिसर रहते थे बैंक की लाइन से, उन्होंने कहा कि इसमें 19-20 होता ही रहता है। तो इसकी इस तबीयत को आदमी थोड़ा सा समझ कर उसको सही रूप पर लाने की कोशिश करें। इसी को हमारे नबी हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला ने फितरत में ही थोड़ा सा टेढ़ापन रखा है, उसी से आप नफ़ा उठाते रहो, इसी से फ़ायदा उठाते रहो, अगर उसको सीधी करने जाओगे तो टूट जाएगी। इसलिए प्यार के साथ, मोहब्बतों के साथ आदमी जो है अपने इस ख़ानदान को चलाए, बहुत बड़ा नफ़ा। उलमा ने लिखा है कि जो हमारे पुराने दुल्हन हैं वो भी इसको याद रखें, मैं भी इंशाल्लाह याद रखूँगा, इसीलिए बयान कर रहा हूँ। आज के नए दुल्हन साहब को भी मैं कहना चाहूँगा कि शरीयत ने यूँ बताया है जब भी कोई मसला आ जाए तो आदमी थोड़ी देर के लिए सोचे, फौरन कोई डिसीजन न ले। इसीलिए गालिबा खुलमे के मौके पर निकाह जब पढ़ा जाता है तो काफ़ी साहब पढ़ते हैं इसका खुलना, इसका खुलना, इसका खुलना, तकरीबन 6 मरतबा 4 आयतों में इत्तकुल्ला अल्लाह से डर कहा जाता है। शादी का मौका है, दो खानदान आपस में खुश हैं, कई लोगों ने 50-50 हज़ार के कपड़े पहन रखे हैं, 6-6 हज़ार रुपये का एक एक सूट पहन रखा है, एक दुल्हन साहिबाना भी 80 हज़ार रुपये का जोड़ा पहन रखा या पहन रखा था, यानी जो भी हो इस मौके पर कुरान इत्तकुल्ला कहकर ये बात कहता है। दो गाड़ियाँ जब मिलती है तो एक्सीडेंट से बचाना दोनों की जिम्मेदारी है, सामने वाले की भी जिम्मेदारी है और हमारी भी जिम्मेदारी। मर्द के भी कुछ जज्बात होते हैं, औरत के भी कुछ जज्बात होते हैं, वो किसी की गुलाम नहीं है, वो तुम्हारे पाँव के नीचे रखने के लिए नहीं दी गई, जिस बाप ने उसको तैयार किया है और वो जो आपको तैयार करके 20 साल के बाद दे रहा है, उस बाप के सीने पर जाकर आप पूछिए और कहीं कोने में बिठाकर उससे पूछिए कि जब बाप और माँ अपनी बेटी को रुखसत करते हैं और निकाह करके जब एक दूसरे घर पर भेजते हैं तो एक औरत पर क्या गुजरती है और माँ पर क्या गुजरती है और बाप पर क्या गुजरती है, वो तो वही बता सकता है जिसने इसका तजर्बा किया हो, अनुभव किया हो या जिसके घर से कोई लड़की रवाना हुई। इसीलिए आजकल हम देख रहे हैं जिन जिन लोगों की लड़कियां नहीं होती घर में,
आम तौर पर वो जब बहुओं को लाते हैं वो अपना सासपन बताती है, ये अपना खुसरपन बताता है, ये अपना हस्बैंड पर बताता है, जिसकी दुनिया पर मसाइल खड़े हो जाते हैं। सूरत की हमारी फैमिली कोर्ट में आप जाकर देखिए, हजारों नहीं लाखों की तादाद में फैमिली के केसेस पड़े हुए हैं, वो जज बेचारे परेशान हैं। शरीयत ने हमें जो एक दीन दिया है, एक मजहब दिया है, एक खास तरीका जिंदगी का दिया है, शादी से पहले आने वाले दूल्हे की भी जिम्मेदारी है वो ये सीख कर आए कि मुझे दुल्हन कैसे होना चाहिए। और मैं फकत इनको नहीं कहूँगा, मैं तो अपने आप को भी कहूँगा, और जो हमारे बूढ़े हजरात बैठे हुए सफ़ेद दाढ़ी जिनकी हो चुकी है उनकी तबीयतों में और उनके सामने भी रिक्वेस्ट रखूँगा, अगरचे आपके निकाह को 50 साल हो गए, 60 साल हो गए, 70 साल हो गए, लेकिन आप भी जरा इसको सोचिए आने वाली के कितने मसाइल हैं और उनको कैसे ज़िंदगी गुजारना। अभी एक वाकया मेरे सामने है, 72 साल की उम्र हो चुकी, 72 ईयर्स ओल्ड में, जाहिर बात है औरत की उम्र भी 65-68 के करीब होगी, लेकिन थोड़ा सा खाने में नमक की कमी के बुनियाद पर कहा जा रहा है बहुत बड़ा, ये SP साहब अपने ऑर्डर पास कर रहे हैं, ये हस्बैंड साहब अपना ऑर्डर पास कर रहे हैं, जा जा तुझे टोपड़े भर भर कर 1000 तलाक दे रहे हैं। मुझे ये वाकया नकल करते हुए, बनावटी बात नहीं है, मेरे सामने वो अभी मैं बोल रहा हूँ लेकिन पूरा मंजर मेरे सामने, 72 साल की उम्र हो चुकी है, ये पाँव में और उनके घुटनों में दर्द है, और बीवी बिचारी सफेद हो चुकी है उसके बाल, और उसके भी घुटनों में दर्द है, चलने के ठिकाने नहीं, अब ये कहाँ इज्जत गुजारी, ये कहाँ जाएगी। इसलिए प्यारे भाइयों, ये तो दोनों के दोनों को समझना पड़ेगा, मर्द को भी समझना पड़ेगा, औरत को भी समझना पड़ेगा, बल्कि मैं कहूँगा अल्लाह ताला ने वो हमें दीन दिया है, वो मजहब दिया है, हमारे यहाँ ऐसे रहनुमा मौजूद है, ऐसे उलमा मौजूद हैं, ऐसे हमारी रहबरी करने वाले लोग मौजूद हैं। आप इमाम साहब के पास जाइए, आप किसी आलिम साहब के पास जाइए, उनके सामने अपने दोनों के मसाइल रखिए, आपको वो रहबरी करें। अभी हमारे बुजुर्ग का इंतकाल हो गया, वो कह रहे थे मैं कनाडा गया, मुझे एक सलाह लेनी थी, एक मशवरा लेना था, तो एक वकील साहब को मैंने कहा 1 घंटे का मौका दिया जाएगा, फकत और फकत 1 घंटे का, और $200 लूँगा, 200 इंडियन रुपये नहीं, $200 यानी तकरीबन 20,000 रुपये के करीब 1 घंटे की सलाह के लिए एक वकील ले रहा है। अल्हम्दुलिल्लाह, सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, करोड़ मर्तबा अल्हम्दुलिल्लाह, कि हमारे यहाँ उलमा मसाइल के मसाइल बता देते हैं, आपके वारसाई के मसाइल बताते हैं, और पता नहीं हमारे झगड़ों को वो निपटाते हैं, उसके बावजूद कोई 10 रुपये देने के लिए तैयार नहीं, कोई उनको चाय पिलाने के लिए तैयार नहीं, या खुफिया तरीके से या गुप्त तरीके से कोई कवर देने के लिए तैयार नहीं। अल्हम्दुलिल्लाह, इंशाअल्लाह कयामत की सुबह तक ये मौका नहीं आएगा और ये बात सुनने का मौका नहीं आएगा। सारे जजिस भी बिगड़ जाते हैं, बदल जाते हैं, लेकिन मुफ्ती कभी फतवा नहीं दे सकता कुरान हदीस के। अल्हम्दुलिल्लाह, वक्त थोड़ा ज़्यादा हो रहा है, चंद दिन पहले बल्कि चंद यौम पहले, चंद महीनों पहले एक फैमिली मैटर हमारे सामने आया, तो थोड़ा सा मामला ऊँच नीच थी, तो हमने कहा कि भाई कौन से ख्याल है, किस तरह है उनकी रग को पकड़ने के लिए, पता चला तो हमने कहा सूरत में थोड़ा जगह आप चले जाओ मसले को पूछ लो। वो मुफ्ती साहब इतने अच्छे निकले, उन्होंने बाकायदा मसला बताया, मोबाइल नंबर दिया, और यूँ कहा अगर किसी को इस फतवे पर एतराज़ हो तो मेरे पास आए और मुझसे अपने मसाइल का हल करो। हालांकि बात तो उन्होंने हक ही कही थी, उसके बावजूद अपना मोबाइल नंबर भी है, किसी MLA के पास चले जाओ, धारा सभी के पास चले जाओ, वह आम इंसान को अपना मोबाइल नंबर नहीं देगा। अल्हम्दुलिल्लाह, सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, इस्लाम मज़हब इतना अच्छा है, हर जगह रहबरी कर रहा है, बस कमी ये है, कोताही ये है, नुक्स ये है, हम उसके पास नहीं जाते, हम सीखने की कोशिश नहीं करते। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद निकाह फरमाए, और आपने 9-9 नहीं कई कई खानदानों तक इस्लाम को पहुंचाने के लिए आपने तकरीबन 11 निकाह फरमाए, और उनके साथ मेलजोल रखकर उनकी सारी तरबियत की। एक बात कहकर अपनी बात को खत्म करो, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक दूध शरीफ बहन, आपके तो कोई भाई नहीं थे, कोई बहन नहीं थी, दूध शरीफ यानी हज़रत हलीमा सादिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की एक बेटी थी। एक दौर के बाद जब मदीना आप हिजरत करके गए, वो आई और आकर कहने लगी, शहीमा उसका नाम था, आकर कहने लगी कि तुम्हारे मोहम्मद को कह दो कि तुम्हारी बहन आई हुई है। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बुलाया,
एहसास किया, एकराम किया। और यूँ कहा, अगर आप चाहें तो मैं यहीं आपके रहने का इंतज़ाम कर दूँ, और अगर आप अपने घर पर जाना चाहें, आप अपनी फैमिली के साथ मिलना चाहें, उसका भी इंतज़ाम कर। ये है हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिन्होंने ज़िंदगी के हर पहलू में उम्मत की रहबरी फरमाई, और क़यामत तक के लिए इंशाअल्लाह ताला ये रहबरी मिलती रहेगी। अल्लाह ताला होने वाले इस निकाह को भी कबूल फरमाए, जिससे मेरा भी रिश्ता है वो हमारी भी मांझी लगती है, और अल्लाह ताला हमें फिर दोबारा नए दूल्हे बनने की तौफीक अता फरमाए, और शरीयत को जानकर अपनी ज़िंदगी की पटरी को सही करने की तौफीक अता फरमाए, और हमें जहाँ यानी ज़कात के मसाइल पूछने की ज़रूरत है, और ज़रूरत पेश आती है और आदमी पूछता भी है और हज में जाता है तो उस मसाइल को सीखता है, ऐसे ही निकाह करने के बाद भी अगर खुदा ना खास्ता कोई मसला आ जाए, कोई मोड़ आ जाए, कोई तकलीफ आ जाए, उलमा के ज़रिए उसको हल करने की अल्लाह ताला हम सबको नेक तौफीक अता फरमाए, और बनती कोशिश ये की जाए कि तलाक का मसला ना आए, वरना अल्लाह ताला का अर्श हिल जाता है और बहुत सी बुराइयाँ खराब पैदा हो जाती है। अल्लाह ताला मुझे भी इन बातों पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए, आप हजरात को भी अमल करने की तौफीक अता फरमाए, और निकाह के फलसफे को और निकाह जैसी अहम इबादत को जो ईमान के बाद एक बहुत बड़ा पावर रखती है और एक बहुत बड़ा दर्जा रखती है, उसको समझने की और उलमा के पास जाकर समझने की, और ये कि वहाँ अपनी बातों को रखकर मसाइल का हल करने की अल्लाह ताला हम सबको नेक तौफीक अता फरमाए। आमीन। वाकुम दावा।